बैक टू माई चैनल डाइन इन विद डेंटिस्ट बाय समृद्धि। आज हम बनाएंगे गार्लिक ब्रेड, वो भी बिना यीस्ट के, बिना माइक्रोवेव और बिना ओवन के। तो इंग्रेडिएंट्स से स्टार्ट करते हैं। तो गार्लिक ब्रेड बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए मैदा। यहाँ पे मैंने 1 कटोरी मैदा लिया है, 4 से 5 चम्मच दही, हाफ टेबल स्पून बेकिंग सोडा, हाफ टेबल स्पून बेकिंग पाउडर, एक टेबल स्पून चीनी, 1 टेबल स्पून नमक, some mixed herbs and chili flakes, some sweet corns, butter, 4 से 5 लहसुन और थोड़ा सा अदरक एंड मोज़रेला चीज़। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे। उस बाउल में हम ऐड करेंगे हमारा मैदा, के बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून बेकिंग पाउडर, हाफ टेबल स्पून बेकिंग सोडा, एक टेबल स्पून शुगर एंड देन इसमें हम ऐड करेंगे दही। इसके बाद हमें इसको मिक्स करके इसका डो रेडी कर लेना है। जब तक डो रेस्ट कर रहा है तब तक मैं ये जिंजर गार्लिक्स को फाइनली डाइस कर लूँगी। जिंजर और गार्लिक ये फाइनली डाइस हो चुके हैं। इसको अब मैं मेल्टेड बटर में डाल दूंगी। इसको इसमें डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अपने
थोड़ा सेट होने का वेट करते हैं। सो डो को हमारे रेस्ट करते हुए 15 to 20 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम उसको निकाल लेंगे। सी ये कितना फ्लफ़ी और सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसको बेलेंगे। बेलने के लिए हम थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर दूंगी मैं फ्लोर पे। और अब हम इसे बेलना स्टार्ट करते हैं। रोटी की तरह इसे परफेक्ट राउंड शेप देंगे हम। ये ऑलमोस्ट राउंड हो चुका है। अब हम इसमें अपना बटर और जिंजर गार्लिक का जो हमने पेस्ट बनाया था वो लगाएंगे। इसको अच्छे से इसमें स्प्रेड कर देंगे। कॉर्नर्स को अवॉइड करेंगे। ये हो गया है। अब इसमें हम सॉल्ट डालेंगे। ये थोड़ा सा सॉल्ट स्प्रिंकल कर देती हूँ मैं इसमें। इसके बाद हमें डालना है इसमें ब्लैक पेपर। इसके बाद हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। इसके बाद हम डालेंगे चीज। ओहो, लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ चीज। ये मैंने इसमें पीस डाल दिया। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी स्वीट कॉर्न। ये ऑप्शनल है बट आप डाल सकते हो, अच्छा फ्लेवर आता है इससे काफ़ी। इसमें थोड़ा सा और चीज़ डालेंगे। अब इसके बाद मैं इसको कर दूंगी कवर। इस साइड ऐसे उठा के हम इसको इस तरफ रख देंगे। अभी अच्छे से इसके कॉर्नर्स मैंने सील कर दिए हैं। इसके बाद मैं इसको रखूंगी प्लेट पे। इसको उठा के अब हम रख देंगे प्लेट पे। केयरफुली इसको उठाएंगे और ये हमने उठाया और रख दिया प्लेट पे। इसके बाद हम इसको ऊपर से दोबारा ग्रीस करेंगे अपने बटर और जिंजर गार्लिक से। ये अच्छे से मैंने इसको बटर से ग्रीस कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं डालूंगी सॉल्ट, सम ब्लैक पेपर, चिली फ्लेक्स, और लास्ट में हम डालेंगे मिक्स हर्ब्स।
अब हम इसको कट करेंगे जिससे ये इवनली कुक हो, जो हम इसे कुक करेंगे तो कट लगा देंगे हम। रेडी है। अब हम इसके जो कॉर्नर्स है वो फोक से सील कर देंगे। हमारी ब्रेड अब रेडी है कुक होने के लिए। सो हम अपनी गार्लिक ब्रेड को कुक करना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैंने ये कढ़ाई को 5 मिनट्स पहले ही प्री हीट करने के लिए रख दिया था। इसके अंदर मैंने बस ये स्टैंड रखा है और इसके ऊपर हमारी प्लेट जाएगी। मैं इस प्लेट को यहाँ इसके ऊपर प्लेस कर दूंगी और इसको मैं कवर कर दूंगी और 25 to 30 मिनट्स तक इसको मैं कुक होने दूंगी लो फ्लेम पे। इसे कुक होते हुए अभी 15 मिनट्स हो चुके हैं और ये काफ़ी अच्छे से पफ हो रही है। अभी हम इसे 15 मिनट्स और कुक होने देंगे। ये ऑलमोस्ट रेडी है, बस इसको हम थोड़ा सा और बेक करेंगे। कितने परफेक्टली इसमें पफीनेस आई है। सो लेट्स चेक। गार्लिक ब्रेड अब हमारी रेडी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। सो गाइस, आप देख रहे हो कि ब्रेड हमारी बनके एकदम रेडी हो चुकी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। सो अब हमने इसे कट कर लिया है। इसको हम ये सर्व करने के लिए रेडी है। अपनी किसी भी फेवरेट सॉस के साथ हम इसे सर्व कर सकते हैं। मैं आपको इसका पीस दिखाती हूँ कोई एक। अब ये बहुत गर्म है, पर ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी ये रेडी हुआ है। सो एकदम रेडी है अब सर्व करने के लिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए। बहुत इजीली बन जाता है ये। कोई हमें माइक्रोवेव नहीं चाहिए था, कोई हमें यीस्ट नहीं चाहिए था, ना ओवन चाहिए था। बेसिक हमारा जो घर में बर्तन यूज़ होते हैं हमने उस पर बनाया है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। And I hope you like this video, and if you guys like this video then please like करें इसे, share करें, and do not forget to subscribe my channel Dine In With Dentist, and जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।